ये जो एसी है इसके अंदर से गाना गाने का आवाज़ आ रहा था अच्छा खासा। तो इस एसी का गाना बंद करने के लिए कस्टमर ने मेरे को कॉल किया था। मैंने जल्दी आकर इसका जो रबर बूस्ट देखा वो इससे साथ पूरा चिपक गया था। और चिपकने का दौरान था कि इसका अंदर जो ग्रीस रहता है वो ग्रीस खत्म हो गया था, तो मैंने ग्रीस लगा दिया। तो रबर बूस्ट को पहले लगाने से पहले मैं इसका थोड़ा रनर को एडजस्ट कर लेता हूँ, क्योंकि एडजस्ट ना करने से भी साउंड हो सकता है। तो मैंने अच्छे से रनर को एडजस्ट कर लिया। उसके बाद में आ गया इसका लगाने के लिए, जो कि रबर बूस्ट को अच्छे से मैं स्क्रू लगाकर लगा दिया। तो फाइनली जब मैं ट्रायल के लिए चालू किया तो भाई इसमें से कूलिंग भी आ रहा था और इसका नॉइज़ भी प्रॉब्लम बंद हो गया। तो अब बारी आता है इसका कैबिनेट का लगाने के लिए। तो कैबिनेट को लगाने के लिए मैं थोड़ा थप्पड़ वगैरह लगा दिया। थप्पड़ ने बिना कैबिनेट कभी नहीं लगता, तो थोड़ा थप्पड़ वगैरह लगा दिया। लगाने के बाद हमारा जो एसी भाई एकदम नया की तरह हो गया। तो इसका जो प्रॉब्लम था वो हो गया सॉल्व।